हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूं आपका दोस्त अभिनव दीपू और आज सुबह हम लोग आए हैं रांची में और अभी हम लोग जा रहे हैं रांची से हुंड्रू वाटरफॉल्स, जो कि हम फर्स्ट टाइम जा रहे हैं। और हमारे साथ हैं बिरू भारद्वाज, शुभम तिवारी, प्रिंस शुक्ला, चंदन जी, विशाल शर्मा और सनी चौधरी, और मैं हूं आपका दोस्त अभिनव दीपू। तो हम लोग 4 बाइक से हैं और हमारा जो बाइक है वो FG25 है, 2 बाइक, और 2 बाइक है R15 वर्जन 3। तो बहुत मज़ा आने वाला है। चलिए आप लोग को दिखाते हैं हुंड्रू वाटरफॉल्स आज। सो फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं हुंड्रू वाटरफॉल्स। ये देखिए, हम लोग हुंड्रू फॉल्स से निकल चुके हैं और हम लोग जा रहे हैं अभी होटल की ओर। और जो कि हम लोग GPS पे देख सकते हैं कि जाने वाले रूट के बीच में एक ज़ू पड़ रहा है, रांची ज़ू। सो नेक्स्ट रांची ज़ू हम लोग विज़िट करते हैं। तो हम लोग फाइनली निकल चुके हैं रांची के जू से और अभी हम लोग जा रहे हैं होटल की ओर। तो हमारा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। और कल सुबह हम लोग जा रहे हैं पतरातू वैली। सो नेक्स्ट वीडियो पतरातू वैली का।